ये चॉकलेट ना फ्रिज में रखती हूँ, खाना मत। ओके ओके मम्मा। मम्मा सोने चलेगी। वाह यम्मी यम्मी चॉकलेट खाऊंगी। पर इन दोनों में से कौन सी खाऊं? ये वाली खाती हूँ, ये तो मेरी फेवरेट है। कितनी यम्मी है। हमारा दांत में कीड़े लगे, मना किया था ना चॉकलेट मत खाओ। हाँ चलो छोड़ो। नहीं नहीं मम्मा अब नहीं खाऊंगी। अब नहीं खाओगी ना तो इसको ही मत। जाओ खेलो, अच्छे फ्रूट्स खाओ जाओ। चॉकलेट तो मुझे भी पसंद है। अब ये खुली गई है तो इसे मैं ही खा लेती हूँ।